सपने में ट्रेन से यात्रा करते हुए देखना आमतौर पर आपके जीवन की दिशा और यात्रा से जुड़ा हुआ प्रतीक होता है। अगर आप ट्रेन में सवारी कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप अपने जीवन के किसी महत्वपूर्ण सफर या रास्ते पर हैं और यह यात्रा आपके वर्तमान हालात या भविष्य की दिशा को दर्शा सकती है। अगर ट्रेन में यात्रा करते हुए आपको किसी तरह की परेशानी या असुविधा होती है, जैसे ट्रेन का समय पर न चलना या गलत दिशा में जाना, तो यह आपके जीवन में किसी तरह की अनिश्चितता, देरी या मार्ग से भटकने के संकेत हो सकता है। यह आपको अपने लक्ष्य की ओर जाने के रास्ते पर ध्यान देने की आवश्यकता को दर्शाता है।